दरियाए रावी में पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है। इस वक्त जसड़ के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जबकि शाहदरा के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। एनडीएमए के मुताबिक दरियाए रावी में सूरत हाल तशवीशनाक है। शहरियों को हिफाजती इकदाम अपनाने और मोहतात रहने की हिदायत की गई है। मजीद जानते हैं शाहदरा में रावी किनारे मौजूद नुमाइंदा समा वेलरिंग एंड्रयूज से। वेलरिंग, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त दरियाए रावी में? जी बिल्कुल, दरियाई रावी में पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है और जसड़ के मुकाम की बात करें तो वहाँ पर इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब है और वहाँ पर 2,40,000 क्यूसिक से जायद का रेला वहाँ से गुजर रहा है। जबकि बात करें शाहदरा के मुकाम की तो यहाँ पर इस वक्त जब वो 73,000 क्यूसिक से जायद का रेला यहाँ से गुजर रहा है, जबकि यहाँ की जो आबादियाँ उनको भी खाली करवा दिया गया है। इसके साथ साथ सायरन बजाकर शहरियों को बार बार आगाह भी किया जा रहा है कि दरियाओं के करीब आने से इज्तनाब करें, लेकिन शहरियों की बड़ी तादाद यहाँ पर देखी जा रही है जो कि यहाँ पर सेल्फीज लेती हुई नजर आ रही है। जबकि यहाँ पर सिविल डिफेंस की जो टीम है वो भी यहाँ पर मौजूद है, रेस्क्यू के एहलकार भी यहाँ पर मौजूद है। इसके साथ साथ रेस्क्यू की जो 4 कश्ती है वो यहाँ पर गश्त कर रही हैं और जो वो रावी के चारों तरफ जो इतराफ करके वहाँ पे गश्त कर रही हैं कश्तियाँ और सारी सूरत हाल का जायजा भी ले रही हैं। जबकि पीडीएमए की जानिब से शहरियों को बार बार हिदायत दी जा रही है कि शाम तक जो है वो रावी के मुकाम पर, शाहदरा के मुकाम पर 1.5 लाख क्यूसेक से भी ज्यादा जो है वो पानी का रेला गुजर सकता है। तो दरियाओं के करीब आने से इज्तनाब करें ताकि कोई भी नाखुशगवार सूरत हाल से बचा जा सके। जी वेलरिंग एंड्रयूज, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रही थी।